आज हम रिपेयर करने वाले हैं टोशिबा कंपनी की डीडी वॉशिंग मशीन, जिसको चालू करते ही पहले तो चालू नहीं होती। जब लॉन्ग प्रेस करके बटन रखते हैं तो E64 का एरर आ जाता है, जिससे मालूम होता है कि इसका पीसीबी बोर्ड जो है वो ख़राब है। तो इसको हम खोल कर रिपेयर कराएंगे। रिपेयर कराने के बाद वॉशिंग मशीन में वापस फिक्स कर देते हैं और वॉशिंग मशीन हमारा चालू हो जाता है। तो हम इसको पहले वॉश ऑप्शन पर लगा कर चेक करते हैं। तो वॉश ऑप्शन पर हमारा पानी ले रहा था और वॉश भी कर रहा था। तो हम इसको ड्रेन पर लगाएंगे, स्पिन पर लगाएंगे। स्पिन पर लगाते हैं तो हमारा प्रॉपर तरीके से ड्रेन काम कर रहा था और वॉशिंग मशीन हमारी स्पिन पर चालू हो जाती है। ऐसे वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में।